यार पहले तुम दोनों चढ़ जाओ, फिर मैं इस दीवार के ऊपर चढ़ जाऊंगा। यार इन दोनों से तो मैं ज्यादा हेल्दी हूँ, देखो कैसे मैं चढ़ गया। अब नीचे उतर जाता हूँ। यार कुछ तो चुभा है। यार यहाँ पे तो जरूर कोई है, देखती हूँ। भाग कहाँ रहे हो सालों, यार मंगू जल्दी भाग, इस मोटी ने तो देख लिया, हमारे पीछे नहा धो के पड़ गई है। और आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, पार्ट 2 जल्दी ही आएगा आप लोगों के बीच में।